नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन प्लस का एक बेहतरीन डिवाइस वन प्लस 6। जी हाँ दोस्तों, हालांकि ये मोबाइल अब तक लॉन्च नहीं हुआ है क्योंकि ये मोबाइल लॉन्च होगा 17 मई को, बट इस फोन के जो है वो ऑफिशियल लीक्स बाहर आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इस फोन के सारे स्पेसिफिकेशन हम सभी को पता है। तो आज के इस वीडियो में हम वन प्लस 6 का कंपेरिजन करने वाले हैं। कुछ दिनों पहले चाइना में लॉन्च हुए Huawei के Honor 10 के साथ। जी हाँ दोस्तों, ये मोबाइल भी लॉन्च होगा इंडिया में 15 मई को। तो आज के इस वीडियो में हम जो है वो इन दोनों फोन का कंपैरिजन करने वाले हैं। जानेंगे कि इन दोनों फोन में आपको कौन कौन से बेहतरीन फीचर देखने को मिलते हैं, किसका कैमरा काफी बेहतरीन है, कौन सा फोन दिखने में काफी बेहतरीन है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से फोन का परफॉर्मेंस सबसे बेहतरीन है, एंड कौन सा फोन अपनी प्राइस को वर्थ करता है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको जो है वो इन दोनों में से कौन सा फोन बाय करना चाहिए। इन सारे सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा इस वीडियो में, तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नकुल, आप देख रहे हैं वेक्टर टेक चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं वन प्लस 6 की एंड Huawei के Honor 10 की हम कर रहे हैं कंपैरिजन। तो चलिए जानते हैं इन दोनों फोन में आपको कौन कौन से बेहतरीन फीचर देखने को मिलते हैं। तो शुरुआत करते हैं इन दोनों फोन की डिस्प्लेस की। वन प्लस 6 में आपको देखने को मिलेगा 6.2 इंच का फुल HD प्लस डिस्प्ले। जी हाँ दोस्तों, ये डिस्प्ले सच में काफी बेहतरीन होगा, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है 19:9 का, मतलब कि ये डिस्प्ले होने वाला है iPhone X की तरह। ऊपर की तरफ आपको नॉच देखने को मिलेगी, नीचे की तरफ छोटा सा बेजल होगा। बाकी जो ये फोन है फ्रंट साइड से दिखने में काफी बेहतरीन होगा, iPhone X की तरह नॉच यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे बात करें Honor 10 की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा 5.84 इंच का फुल HD प्लस डिस्प्ले, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है 19:9 का, मतलब कि ये भी डिस्प्ले होने वाला है iPhone X की तरह। ऊपर की तरफ आपको छोटा सा नॉच देखने को मिलेगा, बाकी जो फोन है वो होने वाला है बेजललेस। एंड दोस्तों इन दोनों फोन में आपको देखने को मिलेगा Corning Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन दिया। दोस्तों दोनों फोन में आपको जो है वो इसका प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। तो अभी यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन की लुक्स की। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वन प्लस 6 में शायद से मेटल की बॉडी। जी हाँ दोस्तों, मिडल की तरफ होगा डुअल वर्टिकल कैमरा, उसके यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा LED फ्लैश, एंड उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट सेंसर। तो ये फोन दिखने में एक ओके लुक यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे बात करें Honor 10 की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा बॉडी होगी वो होगी मेटल प्लस ग्लास की। जी हाँ दोस्तों, मल्टी कलर्स में आपको ये फोन देखने को मिलेगा। तो इस फोन का लुक सच में काफी बेहतरीन होगा, एक फंकी लुक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सो आपको अलग अलग तरह के मोबाइल यूज करने की आदत है, मतलब कि आपको यूनिक डिजाइन चाहिए, तो आप जो है वो इस फोन की तरफ एक बार जरूर देखें। पर्सनली मुझे ये फोन का डिजाइन काफी पसंद आया। तो लुक्स की एंड डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे मुझे सच में Honor का 10 का लुक भी एंड डिस्प्ले काफी पसंद आया, बट आपको यहाँ पे वन प्लस 6 में थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन की परफॉर्मेंस की। तो दोस्तों यहाँ पे वन प्लस 6 में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm की तरफ से आने वाला स्नैपड्रैगन का अब तक का सबसे बेहतरीन प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 845 वाला। जी हाँ दोस्तों, ये प्रोसेसर अभी लॉन्च हुआ है, बट इस फोन में आपको काफी बेहतरीन एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, गेमिंग का भी एंड एप्लीकेशन का भी। मतलब कि इस फोन में आप काफी बेहतरीन तरीके से गेमिंग कर सकते हो, हाई ग्राफिक्स के ढेर सारे एप्लीकेशन यूज कर सकते हो। एंड ये प्रोसेसर सपोर्ट करता है AI टेक्नोलॉजी को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ये प्रोसेसर सपोर्ट करता है। तो इस फोन का परफॉर्मेंस सच में किलिंग होगा। बट यहाँ पे बात करें बैटरी की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगी 3300 mAh की बैटरी। जी हाँ दोस्तों, इस फोन में आपको देखने को मिलेगा USB Type-C का पोर्ट, एंड ये फोन जो है वो सपोर्ट करता है डैश चार्जिंग को। वन प्लस का अपना खुद का ही चार्जिंग का डैश चार्जिंग है, तो ये फोन चार्ज होने के लिए लगभग आपको 1 घंटे से भी कम समय लगेगा। तो इस फोन का परफॉर्मेंस सच में काफी बेहतरीन होगा। एंड यहाँ पे बात करें Honor 10 की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगा उनका खुद का एक Kirin का 970 वाला प्रोसेसर। दोस्तों ये प्रोसेसर भी काफी बेहतरीन है, हाई ग्राफिक्स के गेमिंग ढेर सारे एप्लीकेशन, इन सभी का मजा आप इस फोन में भी ले सकते हो। एंड कुछ बेंचमार्क में ये भी साबित हो चुका है कि 845 से बेहतर है Kirin 970। तो मुझे यहाँ पे लगता है कि ये जो दोनों प्रोसेसर है ऑलमोस्ट सेम है, दोनों फोन का परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन होगा। एंड यहाँ पे बात करें बैटरी की, तो Honor 10 में आपको देखने को मिलेगी 3400 mAh की बैटरी, एंड इस फोन में आपको देखने को मिलेगा USB Type-C का पोर्ट, मतलब कि ये फोन भी जो है वो सपोर्ट करता है फास्ट चार्जिंग को। बात करें अगर इन दोनों फोन की परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों इन दोनों फोन के परफॉर्मेंस सच में काफी बेहतरीन है, दोनों फोन के परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सेम है। इन दोनों
दोनों फोन में जो है आपको देखने को मिलेगा 3.5 mm का ऑडियो जैक। जी हाँ दोस्तों, एंड ये जो दोनों फोन है वो आएंगे आउट ऑफ द बॉक्स ओरियो के साथ। दोनों फोन जो है वो ओरियो के साथ आएंगे एंड इन दोनों फोन में जो है आपको देखने को मिलता है फेस अनलॉकिंग का सपोर्ट। बट यहाँ पे OnePlus 5T का एक बेहतरीन फेस अनलॉकिंग था, मतलब कि अब तक का सबसे बेहतरीन फेस अनलॉकिंग आपको OnePlus 5T में देखने को मिलता था, तो OnePlus 6 में भी आपको काफी बेहतरीन तरीके का फेस अनलॉकिंग देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन के सबसे बेहतरीन फीचर की, जो कि है इन दोनों फोन के कैमरा। जी हाँ दोस्तों, OnePlus 6 में आपको देखने को मिलता है 16+20 मेगापिक्सल का कैमरा, जिसका एपर्चर है f1.7 का एंड 1.9 का। एंड ये जो लेंस है वो आती है सोनी के IMAX के लेंस। जी हाँ दोस्तों, एक बेहतरीन लेंस आपको इस फोन में देखने को मिलते हैं, मतलब कि लो लाइट मोड, पोर्ट्रेट मोड, बूके मोड, वाइड एंगल, इन सभी के काफी बेहतरीन फोटो जो है वो आप OnePlus 6 में खींच सकते हैं। एंड बात करें Honor 10 की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 16+24 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा। जी हाँ दोस्तों, विद LED फ्लैश। इस फोन में भी आप काफी बेहतरीन तरीके से फोटोज खींच सकते हो। लो लाइट, पोर्ट्रेट मोड, बूके मोड, इन सभी के काफी बेहतरीन फोटोज खींच सकते हो, जिसका एपर्चर है f1.7 का एंड 1.9 का। तो यहाँ पे कंपैरिजन करें दोनों फोन के बैक कैमरा का, तो यहाँ पे Honor 10 का कैमरा थोड़ा सा बेहतरीन है OnePlus 6 से। अब यहाँ पे बात करते हैं सेल्फी कैमरा की, तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हाल है। OnePlus 6 में आपको देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जिसका एपर्चर है f.2o का। तो ये कैमरा भी सपोर्ट करता है पोर्ट्रेट मोड, बूके मोड को एंड AI टेक्नोलॉजी को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ये कैमरा जो है वो सपोर्ट करता है। यहाँ पे बात करें Honor 10 की, तो दोस्तों इस फोन में आपको देखने को मिलेगी पूरे 24 मेगापिक्सल की सेल्फी, जिसका एपर्चर है f2.0 का। तो मतलब कि ये भी सेल्फी सपोर्ट करती है पोर्ट्रेट मोड, बूके मोड, लो लाइट को एंड AI टेक्नोलॉजी को। हालांकि ये जो इन दोनों फोन के कैमरास है वो सपोर्ट करते हैं AI टेक्नोलॉजी को, तो इन दोनों फोन के कैमरास काफी बेहतरीन है। बट यहाँ पे कंपैरिजन करें तो यहाँ पे Honor 10 का बैक कैमरा भी है, सेल्फी कैमरा भी काफी बेहतरीन है। तो अगर आप कैमरा के लिए फोन लेना चाहते हो तो आप जो है वो बेझिझक ले सकते हो Honor 10। अब यहाँ पे बात करते हैं इन दोनों फोन की वेरिएंट की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे 3 वेरिएंट, 6GB का रैम, 64GB का स्टोरेज, 6GB की रैम, 128GB का स्टोरेज एंड और एक नया वेरिएंट 8GB की रैम, 256GB का स्टोरेज। एंड यहाँ पे बात करें Honor 10 की, तो दोस्तों इस फोन में आपको 2 वेरिएंट देखने को मिलेंगे, 4GB की रैम, 64GB का स्टोरेज, 6GB की रैम, 128GB का स्टोरेज। एंड दोस्तों इन दोनों फोन में जो आप यूज नहीं कर सकते SD कार्ड। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों फोन के स्टोरेज आप नहीं बढ़ा सकते, बट ये जो दोनों फोन है वो सपोर्ट करते हैं डुअल सिम को। तो ये जो दोनों फोन है वो सच में काफी बेहतरीन है। अब यहाँ पे बात करते हैं प्राइसिंग की, तो दोस्तों यहाँ पे जो 6GB का वेरिएंट है OnePlus 6 का, जिसकी प्राइस आपको लगभग जाएगी 38,000 के आसपास। एंड Honor 10 का जो 4GB का वेरिएंट है उसकी प्राइस लगभग जाएगी 27,000 के आसपास। तो दोस्तों यहाँ पे प्राइसिंग के मामले में काफी बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। सो मेरी मानो तो आपको जो है वो एक बेहतरीन लुक चाहिए, बेहतरीन कैमरा चाहिए, बेहतरीन प्रोसेसर चाहिए एंड आपका बजट थोड़ा सा कम है तो आप बेझिझक ले सकते हो Huawei का Honor 10। बट आप जो है वो अगर फैन है OnePlus के, आपको जो है वो थोड़ा सा बड़ा डिस्प्ले चाहिए एंड आपका बजट और ज्यादा है, तो आप जो है वो बेझिझक ले सकते हैं OnePlus का 6, क्योंकि ये जो दोनों फोन है सच में काफी बेहतरीन है। अब आप सोचिए आपको जो है वो इन दोनों में से कौन सा फोन लेना चाहिए एंड आप मुझे बताइए आपको इन दोनों में से कौन सा फोन पसंद आया एंड आप कौन सा फोन बाय करोगे, वो भी बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। सो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा जो यूट्यूब चैनल है वेक्टर टेक को प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और आपका कोई भी सुझाव हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए।